वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के एमएड एंट्रेंस टेस्ट क्वेश्चन 2021 को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन जो है वो हम मिक्स लैंग्वेज में ही सॉल्व करेंगे ताकि अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों को इससे आसानी हो। एमएड स्कॉलर एच फुरकान फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ विल ऑल्सो ज्वाइन दिस सेशन एंड शी विल सॉल्व इंग्लिश सेक्शन ऑफ दिस पेपर। So now let's start. Question number 1 is antonym of ludicrous. The answer will be absurd, because absurd means illogical and ludicrous means ridiculous or foolish or unreasonable. Question number 2, if there is some chance of combating COVID-19, then it would be unwise to. The answer will be abandon, because abandon means to leave. Question number 3, garnet is related to red as jade is related to. So garnet is a stone consisting of the red silicate material. So jade will be related to green, because jade is the green stone of mineral nephrite. Then question number 4, a dash of locust. The correct answer will be swarm. That is option number D. Then question 5, she could not dash to see her pet in pain. The correct answer will be bear. Bear means to endure. He saw a dash of kitten in the backyard. The answer will be litter. Litter of kittens means those animals which are born at the same time and have the same mother. Then question number 7. Identify the feminine gender of boar from the following. The correct answer will be option number D. That is so. Then question number 8, the synonym of the word dauntless. Then the correct answer to this question will be daring. Daring means bold, and dauntless means showing fearlessness or determination. Then next question, identify from the following the meaning of the idiom, call it a day. The correct answer to it will be decide or agree to stop doing something. That is option A. Then antonym of the word hasten. Hasten is a word which means to be quick to do something. So the correct answer to it will be option number B. Then the next question, please dash the dictionary to find out the meaning of this word. Then the correct answer to it will be look up. Then next, she said, who taught you Hindi? Convert the sentence into the indirect speech. Then the correct answer to it will be she asked who had taught us Hindi. That is option A. Then the next question, words having the same sounds are called homonyms. Then the next, antonym of the word inscrutable. The correct answer to it will be obvious. Inscrutable means incomprehensible. So obviously the correct answer will be obvious. Question number 15 is, choose the most appropriate meaning to bury the hatchet. The answer to it will be option number C, that is to make up a quarrel. Question number 16, the teacher ordered Kamal to leave the class and dash him to return. So the answer to it will be option number D, that is to forbid. Question number 17, correct the sentence, if necessary, I, you and she can go. So the correct answer will be you, she and I can go. That is option number A. Then question number 18, identify the correct sentence. So among these sentences, the correct answer will be I have a problem. That is option number C. Question number 19, I was clicking photos. Convert the sentence into a passive voice. So the correct answer to it will be the photos were being clicked by me. That is option number B. Question number 20, identify the correctly spelled word. So the correct answer to it will be option number C. So from question number 21, this is the part of reasoning. तो इसमें जो है वो 21 से लेकर 40 तक हमारा रीजनिंग का पार्ट है, इसे हम देखेंगे। तो 21 का जो सवाल है वो है कि ए फैमिली कंसिस्ट ऑफ 6 मेंबर्स, दैट इज़ पी, क्यू, आर, एस, टी एंड यू। क्यू इज़ द सन ऑफ आर, बट आर इज़ नॉट द मदर ऑफ क्यू। पी एंड आर मैरिड कपल। टी इज़ द ब्रदर ऑफ आर।
S is the daughter of P, U is the brother of Q, how many male members are there in the family? इसका solution जो है वो हमने left में बनाया हुआ है, वो आप देखें कि question number 21A, तो इस question के according जो है वो आपका है कि इसमें 6 family members हैं, जिसमें के Q जो है वो R का लड़का है, तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ Q is the son of R, that is ये एक male member हुआ number. क्यों रुक जाइए जस्ट वेट हाँ तो हाँ फिर से थोड़ा देखें, कह रहा है कि क्यों इज़ द सन ऑफ आर, क्यों जो है वो आर का लड़का है. यहाँ हमने जो सॉल्यूशन है उसे आप देखें अब यहाँ पर, तो यानी कि क्यों जो है डेट इज़ मेल. उसके बाद आगे कह रहा है कि आर इज़ नॉट द मदर ऑफ क्यों, डेट इज़ आर इज़ ऑल्सो मेल. तो उसके बाद आगे बढ़े, P एंड R आर मैरिड कपल, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि P और R जो है वो मैरिड कपल है, ये हमने किया है, P एंड R आर मैरिड कपल्स. उसके बाद नेक्स्ट है R मैरिड कपल, T इज़ द ब्रदर ऑफ R. उसके बाद नीचे आप देखें कि T यहाँ पर R का ब्रदर है और Q जो है वो U का भाई है. उसके बाद है कह रहा है कि ब्रदर ऑफ Q, हाउ मेनी मेल मेम्बर्स आर देयर इन द फैमिली. तो आप देखें कि इसमें मेल मेम्बर्स जो हो जाएंगे वो है आपका T, उसके बाद R, उसके बाद U और उसके बाद Q. इसका मतलब है कि 4 मेल मेंबर्स यहाँ मौजूद हैं. तो 21 का जो हमारे पास सही आंसर है वो है D, 21D. उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22 है, P इज़ द सन ऑफ Q. तो थोड़ा हम आगे पढ़ें, थोड़ा जस्ट वेट, 22 क्वेश्चन नंबर 22, यस 22 है कि P इज़ द सन ऑफ Q. अब यहाँ आ जाएं सॉल्यूशन की तरफ, क्वेश्चन वहाँ से हम देख लेंगे. यस 22, P इज़ द सन ऑफ Q. आप देख सकते हैं यहाँ P इज़ द सन ऑफ Q गिवन हियर. R क्यूज सिस्टर, R जो कि Q की बहन है. उसके बाद जो है आपका यस क्यूज सिस्टर हैज़ अ सन S. उसके बाद जो है R का लड़का है S और क्यों कलर का है पी. उसके बाद उसके मैटरनल अंकल एस के यू हैं और एस की सिस्टर टी है. तो कह रहा है कि पी और एस का रिलेशन इसमें कौन सा है. तो आप देखें कि क्यों और आर जो है वो ब्रदर और सिस्टर है, यानी कि भाई बहन है ये दोनों. तो पी और एस ये भाई बहन के बच्चे हुए, भाई बहन के बच्चे हुए, डैट मीन्स कि ये एक दूसरे के कज़न हुए. तो 22 का हमारे पास जो सही ऑप्शन हो गया वो है ए. उसके बाद अगला सवाल आ जाए ये आप, वो है 23, हाउ मेनी टाइम्स नंबर 6 विल अपीयर इफ़ यू राइट द नंबर्स बिटवीन 1 to 100. तो अगर 1 से 100 तक हम देखें तो उसमें 6 कितनी मरतबा आएगा, तो वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 20 टाइम्स. तो 20 टाइम्स जो है वो हमारा 20 एंड डेट इज़ ऑप्शन नंबर सी, 23 का हमारे पास सही ऑप्शन है सी. उसके बाद एक क्वेश्चन नंबर 24 जो है वो है कि ए शॉपकीपर हैज़ इंट्रोड्यूस द फॉलोइंग 4 स्कीम्स ऑफ डिस्काउंट, विच वन इज़ मोर प्रॉफिटेबल टू दी कस्टमर. तो इसमें आप देखें कि क्वेश्चन नंबर 1 और ऑप्शन नंबर 1 इज़ 50% ऑफ 10% ऑफ कॉस्ट प्राइस. तो ये सक्सेसिव यहाँ पे डिस्काउंट की बात हो रही है. तो जब सक्सेसिव हम डिस्काउंट यूज़ करते हैं तो उसमें आप जो फार्मूला यूज़ कर सकते हैं वो इस तरीके से माइनस प्लस माइनस ए प्लस माइनस बी प्लस एंड ब्रैकेट दिस. तो जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो जो पहला आपको डिस्काउंट मिलेगा डेट इज़ 55%. उसके बाद आगे आइए जो दूसरा है 20% ऑफ 50% ऑफ कॉस्ट प्राइस. तो सक्सेसिव यहाँ पे जो डिस्काउंट है तो उसमें आएगा 60%. और सी और डी तो क्लियर है, 40% फ्लैट ऑन कॉस्ट प्राइस एंड डी इज़ 50% फ्लैट ऑन कॉस्ट प्राइस. यानी कि सबसे ज़्यादा जो डिस्काउंट मिल रहा है डेट इज़ ऑन बी, 60% वहाँ हमारा डिस्काउंट हो रहा है. तो हमारा सही ऑप्शन जो है 24 का डेट इज़ बी. उसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर 25. नाउ फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 25 इज़ 6 पैरेलल हॉरिजॉन्टल लाइंस आर इंटरसेक्टिंग परपेंडिकुलरली टू 6 वर्टिकल लाइंस, फाइंड नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स फॉर्म्ड आफ्टर सच इंटरसेक्शन. तो अगर देखें कि 6 परपेंडिकुलर लाइन है और 6 हॉरिजॉन्टल लाइन है, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है. यहाँ पे लेफ्ट में इसका राइट में हमने सॉल्यूशन यहाँ किया है. तो इसे आप देखें कि यहाँ 6 परपेंडिकुलर लाइंस है और 6 हॉरिजॉन्टल लाइंस है. तो असल में जो इस साल के सवाल सेट किए गए हैं उसमें रीजनिंग मैथमेटिकल टाइप ज़्यादा हो गया है. तो ये जो है अगर हम लाइन लें तो रेक्टेंगल फॉर्म करने के लिए ये दो लाइन और इधर से
दो लाइन लेना होगा, दो परपेंडिकुलर और दो हॉरिजॉन्टल। तो इसका मतलब है कि सिक्स में से हम दो लें और इधर सिक्स में से दो लें, डैट मीन्स कम्बिनेशन ऑफ सिक्स टर्म टेकन टू एट अ टाइम, और टर्म मीन्स आप उसको लाइन में समझ लें, एंड इनटू कम्बिनेशन ऑफ सिक्स लाइंस टेकन टू एट अ टाइम, डैट विल बिकम सिक्स फैक्टोरियल बाई सिक्स फैक्टोरियल अपन टू फैक्टोरियल इंटू फोर फैक्टोरियल इंटू सिक्स फैक्टोरियल अपन फोर फैक्टोरियल इंटू टू फैक्टोरियल। तो जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे डैट विल बी 225, यानी कि 225 रेक्टेंगल्स आपको बनेंगे। तो 25 का जो ऑप्शन है सही, डैट इज सी, 25 का सी सही है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 26, फाइव लाइंस आर इंटरसेक्टिंग इच अदर, हाउ मेनी मैक्सिमम इंटरसेक्टिंग पेयर्स आर पॉसिबल। तो जब पांच लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, अब यहाँ पर सॉल्यूशन आप देखें क्वेश्चन नंबर 25 का, ये राइट में हमने सॉल्व किया है इसको। तो जब फाइव लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो मैक्सिमम पॉसिबल जो आपको लाइंस मिलेंगे डैट विल बी 10। इस तरीके से जब आप पांच लाइन को इंटरसेक्ट करवाते हैं तो उसमें जो मैक्सिमम लाइंस बनेंगे डैट विल बी 10। तो हमारा जो 26 है उसका सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27। अब आए आप, ए लैपटॉप इज परचेस्ड, रुक जाइए थोड़ा हार्ड कॉपी से देख लेते हैं। लैपटॉप इज परचेस्ड फॉर 50,000, इफ इट्स कॉस्ट डिप्रिसिएट्स 8% एनुअली, देन आफ्टर 4 ईयर्स इट्स कॉस्ट विल बी अप्रॉक्सीमेटली। इसमें कुछ आपके ऑप्शन है, उसके अकॉर्डिंग इसका जो सही आंसर है वो 27 का हमारे पास है सी, डैट विल बी 35,820। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 28 में आइए। 28 में क्या है, यहाँ पर कोडिंग का एक क्वेश्चन है, वो है कि इन अ गिवन कोड सिस्टर इज कोडेड एज 535301 एंड अंकल इज कोडेड एज 584670 एंड बॉय इज कोडेड एज 129, हाउ इज रिस्टिक रिटन इन कोड। तो यहाँ पे कोडिंग का है, तो यहाँ आप देख लें 28 इसका आंसर हमने यहाँ साइड में बनाया है। सिस्टर यहाँ पर जो है डैट इज 53, यहाँ देखें आप, डैट मीन्स के एस का जो कोड है वो 5 है और आई का जो कोड है वो 3 है, और इसी तरीके से यहाँ पे एस का कोड जो है वो 5 हो गया, और इसी तरीके से। तो जब आप अंकल में करते हैं तो 7 जो है वो एल का कोड हो गया और 0 जो है वो ई का कोड हो गया। फिर यहाँ वाह आप देखें 129, तो जब आप इस तरीके से कोडिंग मिलाएंगे तो उसका सही आंसर आपको आ जाएगा 185336। तो ऑप्शन नंबर बी जो है 28 का वो हमारे पास सही है, जो 28 का जो हमारा सही आंसर है डेट इज़ बी। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं 29, यस, फाइंड द नंबर विच वेन एडेड टू इटसेल्फ 25 टाइम्स गिव्स 650। उसका सॉल्यूशन हम देखें यहाँ राइट साइड में, जस्ट वेट। तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर, फाइंड द नंबर 29 है, सॉरी। तो 29 में कह रहा है कि वो नंबर आपको हासिल करना है जिसको उसी नंबर के 25 टाइम्स से अगर हम ऐड करें तो हमें 650 आंसर देता है। तो लेट्स सपोज दैट नंबर इज, और ओरिजिनल नंबर इज x, देन x प्लस 20x विल बी इक्वल्स टू 650, आफ्टर सिंप्लीफिकेशन यू विल गेट x बराबर 25। तो आपका जो सही आंसर है 29 का वो है c। उसके बाद आगे बढ़ते हैं 29 के c के बाद क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन 30 हमारा है, कंप्लीट द सीरीज बी आई पी, अब यहाँ देखें 30 में वो है बी आई पी डब्ल्यू डी के, इसका सॉल्यूशन राइट में देखें आप, ये आपका है सीरीज 30 में जो है बी आई पी डब्ल्यू डी के। अब अगर इसमें आप गौर से देखें तो बी के बाद अगर आप देख रहे हैं यहाँ पर बी के बाद आई आ रहा है, तो बी के बाद आप देखें बी को स्किप करें और सी से काउंट करें 1 2 3 4 5 6 7, तो आई जो है वो बी के 7 टर्म के बाद आ रहा है। उसी तरीके से आप नोट करेंगे कि आई के बाद पी जो है वो 7 नंबर के बाद, या मतलब 7 लेटर के बाद आ रहा है। उसी तरीके से डब्ल्यू डी और के, तो के के जस्ट बाद आप 7 लेटर जो है वो नेक्स्ट काउंट कर लें। के है आपका कहाँ पर, यहाँ है, उसके बाद आप काउंट करें यहाँ से एल एम एन ओ 4 5 6 7, तो जो आर है आपका वो सही आंसर है। तो आर हमारा जो है वो इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी 30 बी। नेक्स्ट इज 31। तो 31 है एक यहाँ पर, यस, फाइंड आउट रिलेशनशिप एंड रिकॉग्नाइज विच रिलेशनशिप्स आर सिमिलर, ब्रिशल एंड बरस, और उसके बाद चार ऑप्शन है आर्म एंड लेग, स्टैग कर्टेन, रिक्लाइन चेयर, की एंड पियानो। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारे पास की एंड पियानो, डेट इज़ डी।
तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 31। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 32। इन ए सर्टेन कोडिंग सिस्टम प्राइस इज कोडेड एज SVNIL। अब इसमें देखें आपके क्वेश्चन नंबर, असल दो दो जगह हमको देखना पड़ रहा है, एक हार्ड कॉपी भी और इसका ये, तो ये जो है आपको 32 की बात कर रहे हैं। तो 32 में यहाँ सॉल्यूशन लेफ्ट में हम राइट में देखते हैं, वो सॉरी इसमें नहीं है, नेक्स्ट पेज हम निकाल रहे हैं। नाउ फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 32, इन ए सर्टेन कोडिंग सिस्टम प्राइस इज कोडेड एज SVNIL, हाउ विल यू कोड कॉस्ट। तो इसमें सॉल्यूशन जो है वो 32 का इस तरफ है, यहाँ देखें आप कि प्राइस जो है उसको कोड किया गया है SVNIL में। तो अगर आप नोट करें यहाँ P और S, P से S की तरफ जब आप जाते हैं तो तीन डिजिट आप आगे बढ़ते हैं, उसी तरीके से I के बाद जब आप V पर आते हैं तो चार स्टेप आगे बढ़ते हैं, C के बाद आप N पे आते हैं तो पांच स्टेप आगे बढ़ते हैं, उसी तरीके से आपका E है। तो यहाँ हमने इसका सॉल्यूशन बनाया है, तो इस तरीके से वो एक एक टर्म जो है वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। उसी तरीके से कॉस्ट को अगर आप कोड करें तो सिमिलर पैटर्न उसका फॉलो होगा, तो सी के बाद जो है तीन स्टेप आप आगे बढ़ें तो एफ़ आएगा, उसके बाद ओ चार स्टेप आगे बढ़ें एस आएगा, और उसी तरीके से एस और डी। तो इसका जो सही आंसर आपको मिलेगा डेट विल बी डी। तो 32 का जो सही सॉल्यूशन है वो है हमारे पास डी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33। इफ़ अर्थ इज कोडेड एज QPMZS, हाउ विल हार्ट बी कोडेड। तो 32 का अगर आप सवाल यहाँ पे देख रहे हैं तो इसका जो सही आंसर है हमारे पास, सॉरी 33 का, वो है बी, दैट इज SQPMZ। तो 33 का हमारे पास सॉल्यूशन सही है बी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं 34 में। आइडेंटिफाई द लेटर सीरीज एंड फाइंड द मिसिंग टर्म इन द फॉलोइंग। तो इसमें आइडेंटिफाई करने की बात आ रही है, हम इसका राइट में सॉल्यूशन देखते हैं। यस 34 का है। अब अगर इस पर गौर करें इस पैटर्न पे, BBADZFY और उसके बाद है XHX, तो आप देख रहे होंगे कि BBA को आप स्किप कर दें, D से देखें, ये सीरीज़ जो है वो सही से बन रहा है D से। तो D से जब आप गौर करेंगे यहाँ, तो थोड़ा इसका पेन कलर हम पतला कर दें। ओहो चलो अब सही आएगा। यस तो यहाँ से आप देखें कि D, तो पहला आप D है यहाँ, और उसके बाद जो लास्ट है वो Z है, ठीक। उसके बाद D के बाद एक तो रिवर्स में लिया जा रहा है, और एक यहाँ से D के बाद एक लेटर स्किप करके आया है F, और उधर Z से एक पीछे आया है Y। अब देखते जाइए, फिर यहाँ पे F के बाद एक लेटर स्किप करके H आएगा, और यहाँ Y के पीछे X आएगा। तो इसका मतलब ये है कि F के बाद G स्किप करके, या सॉरी H के बाद हमको जो है I स्किप करके J सही आएगा। तो हमारा जो ये ऑप्शन है 34 का, वो D सही होगा इसमें। उसके बाद जस्ट नाउ क्वेश्चन नंबर 35। तो 35 अगर आप देखें वो है कि फिर से ये कोडिंग का ही है। इन ए कोड लैंग्वेज इफ़ बाज इज कोडेड एज SUYB, हाउ गर्ल विल बी कोडेड इन द सेम। तो अगर आप गौर करें तो इसमें जो है वो काफ़ी आसान सा कोडिंग है, इसको रिवर्स करके और फिर जो है वो कर दिया गया है। तो इसका जो सही आंसर है हमारे पास 35 का, वो है बी। तो LIRG जो है वो सही है, तो यहाँ पे जो है ये बी। इस क्वेश्चन को असल इतना, उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास 36। 36 जो है वो एक नंबर सीरीज है इस तरीके से, जो कि आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो यहाँ पे जो है फिल इन द ब्लैंक्स की जगह पर क्या होगा, 17, 19, इसको थोड़ा लार्ज करके देख लें आप, जो आपका सीरीज है वो है 17, 19, 33 क्वेश्चन मार्क, नेक्स्ट 129 एंड फिर 227। तो इसमें आप देखें इसका सॉल्यूशन 36 का, राइट साइड में देखते हैं यहाँ। यस आप देखें कि वो है आपका 17, 19 और 33, 129। तो अगर सक्सेसिव टर्म को आप अगर डिफरेंस लें 19 माइनस 17 2, इसको आप एक तरीके से पैटर्न बनाकर लिखें, डेट विल बी 2 to the power 2 minus 2। उसके बाद नेक्स्ट है 33 माइनस 19, 33 माइनस 19 इज़ 14, डेट विल बी रिटन एज 4 to the power 2 minus 2। एंड अगेन इफ़ यू अज्यूम x इन प्लेस ऑफ व्हाट, देन इट विल बिकम x माइनस 33 इक्वल्स टू फिल इन ब्लैंक, डेट विल बी इक्वल टू इफ़ यू फॉलो द सेम पैटर्न, that will become 6 to the power 2 minus 2. So after simplification you will get x equals to 67. Similarly on next some terms or successive terms you will get x 67. So in place of what,
in place of what? In this question you will get 67 as the solution or the answer. So the correct option of 36 is just wait, yeah, C. तो हमारा जो है वो इसका C सही है. उसके बाद आगे आते हैं 37. If रुक जाइए जस्ट 37 इज इफ 14 इज एडेड टू 4/7 ऑफ अ नंबर वी गेट 30. द नंबर इज काफ़ी आसान सा, ये एमएड लेवल का सवाल नहीं है, आप बिल्कुल ही इसको सही से सॉल्व कर लेंगे, इसका सही से आंसर आ जाएगा, वो है ए. उसके बाद रुक जाइए सॉरी बी है इसका, 28 आएगा सिंप्लीफिकेशन के बाद. उसके बाद नेक्स्ट 38 में है, अब्दुल इज 10 ईयर्स ओल्डर टू रहीम. 10 ईयर्स एगो अब्दुल्स एज वाज ट्वाइस टू रहीम्स एज, व्हाट आर देयर करेंट एज. तो दोनों का प्रेजेंट एज क्या है वो आपको बतलाना है. अब इसका सॉल्यूशन आप देखें कि रहीम जो है प्रेजेंट एज दोनों का हमने अज्यूम किया, लेट द प्रेजेंट एज ऑफ रहीम इज एक्स एंड अब्दुल इज एक्स प्लस टेन, सॉरी एक्स प्लस टेन. वैसा हमने क्यों किया, क्योंकि यहाँ कहा जा रहा है कि जो अब्दुल है वो रहीम से 10 साल बड़ा है. उसके बाद ये नेक्स्ट कहा जा रहा है कि इफ 10 ईयर्स एगो 10 साल पहले जो है अब्दुल जो है वो रहीम का 2 गुना उम्र का था. तो आप इस तरीके से दोनों तरफ से 10 सब्ट्रैक्ट कर ले, चूँकि 10 साल पहले अगर कोई इंसान 10 साल का है तो 10 साल पहले 10 साल 0 साल का हो जाएगा, और अगर कोई 5 साल का है तो 10 साल पहले कितने साल का होगा. अच्छा तो आगे आते हैं, तो यहाँ पे जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो वो हो जाएगा आपको एक्स इक्वल्स टू 20. दैट मीन्स रहीम जो है वो उसकी प्रेजेंट एज जो है वो 20 साल है, और जो अब्दुल है उसका प्रेजेंट एज 30 साल है. तो 30 साल इसका सही आंसर जो हो जाएगा 20 एंड 30 जो है वो हमारे पास है ऑप्शन नंबर ए, 38A. चलो बच्चे ये है 38 है. उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 39 एंड 40. अभी क्वेश्चन नंबर 39 आप देखें वो है हमारा कि द एवरेज वेट ऑफ अ क्लास ऑफ 50 स्टूडेंट्स इज 35.2 kg. बाई एडिंग द वेट ऑफ द टीचर द एवरेज बिकम्स 36. द वेट ऑफ द टीचर इज. तो यहाँ हमने सॉल्यूशन किया है उसका कि जब आप मीन निकालते हैं तो सम ऑफ ऑल टर्म्स डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ टर्म्स. तो इस तरीके से इफ सम ऑफ ऑल टर्म्स इज सिग्मा एक्स बाई 50, तो सिंप्लीफाई करेंगे आप तो आ जाएगा सिग्मा एक्स 1760. उसके बाद कह रहा है कि उसमें अगर एक टीचर का वेट और ऐड कर दें तो एवरेज जो है वो 36 हो जाएगा. तो जब आप इस तरीके से उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको आ जाएगा वाई बराबर 76, यानी कि इसका जो सही आंसर है 39 का डी. उसके बाद है 39D, देख लें 76. उसके बाद है 40. द वैल्यू ऑफ 920 इंटू 920 माइनस 80 इंटू 80. तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे वो हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी. यहाँ हमने वैसे सॉल्व भी कर दिया, ये आप देख सकते हैं. तो ये रहा आपका रीजनिंग का बेस क्वेश्चन. इसी के साथ रीजनिंग आपका कंप्लीट हुआ. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 41. रिसेंटली द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज़ डिसाइडेड टू रीनेम मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एज. We know that Ministry of Education is known as Ministry of Human Resource Development. तो अगर इसकी हिस्ट्री आप देखें 1947 से 85 तक मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से ये जाना जाता था. उसके बाद जो है वो 85 से 2020 तक MHRD डेट इज़ मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के नाम से ये जाना जाता था, और अब जो है फिर से NEP 2020 में इसे दोबारा से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन करने की बात आई है. सो द करेक्ट ऑप्शन ऑफ क्वेश्चन नंबर 41 इज मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, दैट इज ऑप्शन बी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, जस्ट वेट, क्वेश्चन नंबर 42. यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन एज गारंटीड इन द कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लाइज दैट एजुकेशन वुड बी फ्री फ्रॉम, ओ सॉरी, फ्री ऑफ कॉस्ट फ्रॉम. सो इट इज़ फ्री ऑफ कॉस्ट फ्रॉम क्लास 1 to 8. द ऑप्शन नंबर सी, 42C is the correct here. Now next question number 43. The NCERT was set up in, and NCERT, National Council of Educational Research and Training, was set up in 1961. So the option number A, that is 43A, is correct here. Next question number 44. University Grant Commission came into existence in. University Grant Commission or UGC came into existence in 1953. So the option is C, correct here, 44C. Now next question number 45. The new education policy 2020 gave a new educational structure which is, so
इफ़ वी ऑब्जर्व और सी द न्यू स्ट्रक्चर ऑफ एजुकेशन, NEP 2020 talks about four stages of education, that is 5+, 3+, 3+4. So the option number D, 48D, is correct here. Now next, question number 46. Due to its flexibility, non-formal education is also known as. Flexibility की वजह से non-formal education को हम दूसरे नाम से किस नामों से जानते हैं? तो अगर हम देखें कि non-formal education जो है वो अडल्ट एजुकेशन के नाम से भी जाना जाता है, लाइफ लॉन्ग एजुकेशन, सेकेंड चांस एजुकेशन, इन सारे नामों से ये जाना जाता है. सो ऑप्शन देखें हम कि सेकेंड चांस एजुकेशन, लास्ट चांस एजुकेशन, स्पेसिफिक चांस एजुकेशन, बाय चांस एजुकेशन. सो द ऑप्शन नंबर ए इज़ करेक्ट हियर, 46A, 46A, सेकेंड चांस एजुकेशन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47. The vocationalization of education in India was first recommended by which of the following commission? Vocationalization of education was first recommended by National Education Commission, that is also known as Kothari Commission, 1964 to 66. So question number option B, question number 47 and option number B is correct here. Now next question number 48. Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram, a centrally sponsored scheme was launched in. So correct option is 2008 and 2009, that is 48A. Now next 49, question number 49. Multi-sectoral development program is a special area development scheme designed to address the development deficits seen in. So agar is sawal ko aap dekhen ke multi-sectoral development program jo hai wo minority concentrated districts ke development se related hai, और इसमें ये बात आई कि जिस डिस्ट्रिक्ट्स में 25% से ज़्यादा माइनॉरिटी पॉपुलेशन है उन एरियाज़ को डेवलप किए जाए. और ये स्कीम जो है वो 2008-09 में स्टार्ट की गई, जिसमें कि 90 माइनॉरिटी कंसंट्रेटेड डिस्ट्रिक्ट को आइडेंटिफाई किया गया था. सो इसका जो सही ऑप्शन है वो है SC कंसंट्रेटेड डिस्ट्रिक्ट, ST माइनॉरिटी, डेट इज़ ऑप्शन नंबर बी, 49B. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50. The establishment of District Institute of Education and Training, DIET, was on the recommendations of. DIET का जो मकसद है और जो establishment के डेट की बात है, तो ये NP 1986 में इसकी बात आई कि इंडिया के हर एक ज़िले में जो है वो एक DIET establish किए जाए. तो ये क्वेश्चन नंबर 50 का जो सही आंसर है, डेट इज़ ऑप्शन नंबर सी, NP 1986. So now from question number 51 question jo hai wo hai, which of the following centrally sponsored program is associated with school education system? To isme se dekha jaye jo option A hai, that is IMPRESS, option B STARS, C NISTHA and D STRIDE. To iska jo correct answer hai, that is NISTHA, option number C. Question number 52, isme list A hai aur list B hai, aur uske yahan par jo hai wo ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, इसमें से कौन रॉन्ग ऑब्जेक्टिव है वो हमें मैच करना है. पहला आप देखें तो लिस्ट ए में पढ़े भारत बढ़े भारत, और उसके जो ऑब्जेक्टिव है टू डेवलप फाउंडेशनल स्किल्स एट प्राइमरी लेवल, और उसी तरीके से फिर राष्ट्रीय आविष्कार अभियान, फिर उसके ऑब्जेक्टिव बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसके ऑब्जेक्टिव एंड उसके बाद जो है ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड. तो जब लिस्ट ए और लिस्ट बी को आप देखेंगे तो इसमें जो पेयर नंबर 3 है वो सही नहीं है. सो इसका जो करेक्ट आंसर है, डेट इज़ ऑप्शन नंबर सी. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 53 अगर आप देखें, डेट इज़ स्कीम फॉर प्रोवाइडिंग एजुकेशन टू मदरसा और माइनॉरिटी, डेट इज़ SPEMM, स्कीम फॉर SPEMM इज़ बीइंग इम्प्लीमेंटेड बाय. तो अगर आप SPEMM देखें और इसकी हिस्ट्री, तो ये जो है वो एलिमेंट्री एजुकेशन के डेवलपमेंट से रिलेटेड है. SPEMM माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स या मदरसाज को क्वालिटी इन्हांसमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे जो है वो फोकस करता है. इसके फिर दो जो है वो स्कीम बन गए, SPQEM एंड IDMI. तो इंफ्रास्ट्रक्चर और क्वालिटी इन्हांसमेंट, इसको ये इम्प्रूव करने की बात करता है, डेट इज़ SPEMM. तो इसका जो सही आंसर है वो है, अच्छा ये किस, तो जब इनिशियली ये स्टार्ट किया गया था, डेट वॉज़ अंडर मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर. तो 53 का जो सही आंसर है, डेट इज़ डी.
अब है उसके बाद क्वेश्चन नंबर 54। Among the various agencies offering professional support at various level for carrying out various activities connected with the program of non-formal education, which of the following may be categorized in corporate social responsibility? Corporate social responsibility की जहाँ तक बात है, तो जो companies है, private companies, तो उन्होंने जब ये देखा कि society से ही हम अपना फ़ायदा कमाते हैं, तो क्यों ना society को कुछ contribute किया जाए, तो उसके purpose से जो है ये work करता है। तो इसमें जो सही option है वो है अजीम प्रेमजी फाउंडेशन। तो ऑप्शन नंबर जो है वो डी, 54D इज़ द करेक्ट आंसर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55। एज़ पर द प्रोविज़न ऑफ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट दी नॉट ट्रू अबाउट आंगनबाड़ी। इसमें से कौन आंगनबाड़ी के बारे में जो है वो सही नहीं है अकॉर्डिंग टू NPE 2020। तो इसमें अगर आप ऑप्शन देखें, आंगनबाड़ी वर्कर विद मिनिमम क्वालिफिकेशन ऑफ 10+2, दोज लोअर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन शैल बी गिवन इन 1 year डिप्लोमा प्रोग्राम, ऑप्शन सी इज दिस प्रोग्राम्स मे रन इन रेगुलर मोड थ्रू यूनिवर्सिटी एजुकेशन डिपार्टमेंट, द करिकुलम फ्रेमवर्क फॉर ट्रेनिंग आंगनबाड़ी विल बी डेवलप्ड बाय NCERT। तो इन सभी ऑप्शन को जब आप एनालाइज करें तो उसमें जो सबसे सही वो ऑप्शन जो रॉन्ग है वो है दिस प्रोग्राम मे बी रन इन रेगुलर मोड थ्रू यूनिवर्सिटी एजुकेशन डिपार्टमेंट। तो यूनिवर्सिटी एजुकेशन डिपार्टमेंट से इसका कोई लेना देना नहीं होगा, या मतलब ये जो प्रोग्राम होंगे उससे इसका लेना देना नहीं है। सो द ऑप्शन नंबर सी इज़ करेक्ट हियर इन क्वेश्चन नंबर 55। अगला सवाल देखें हम, क्वेश्चन नंबर 56। नेशनल टैलेंट सर्च NTSE इज ऑर्गेनाइज्ड बाय। तो NTSE की जब बात आती है तो ये जो ऑर्गेनाइज किया जाता है वो NCERT के जरिए ऑर्गेनाइज किया जाता है, और नेशनल टैलेंट सर्च के जरिए स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड की जाती हैं जो बच्चे कह सकते हैं कि होनहार हों, या आम तौर पे जो ये है वो क्लास 10 के बच्चे को ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है। तो इसका जो सही ऑप्शन है 56 का, दैट इज़ ए, NCERT। नाउ नेक्स्ट, जस्ट स्टॉप हियर। नाउ फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 57 जो हमारा सवाल है वो है, जस्ट वेट, द स्कूल एजुकेशन सिस्टम ऑफ 10+2 विल हैव अ न्यू स्ट्रक्चर इन फोर्थ कमिंग ईयर्स एज प्रपोज्ड बाय NEP 2020, विच ऑफ द फॉलोइंग हैज़ बीन कंसीडर्ड एज द मेन ड्रॉबैक ऑफ 10+2 स्ट्रक्चर। तो इसके जो ऑप्शन है वो देखें कि चिल्ड्रेन इन द एज ग्रुप ऑफ 3 to 6 आर नॉट कवर्ड इन 10+2 स्ट्रक्चर, ऑप्शन बी इज़ द करिकुलम ऑफ 10+2 वॉज बेस्ड ऑन वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम, थर्ड इज द मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन वॉज मेनली इंग्लिश, चिल्ड्रेन आर स्टडिंग इन 10+2 स्ट्रक्चर वे आर नॉट हैप्पी विद इट। तो इसमें जो ऑप्शन सही है डेट इज़ चिल्ड्रेन इन द एज ग्रुप ऑफ 3 to 6 आर नॉट कवर्ड इन 10+2 स्ट्रक्चर। तो 10+2 स्ट्रक्चर में जो है 3 से 6 साल तक के बच्चों को कवर नहीं किया गया था, ये उसका एक ड्रॉबैक है। अगला क्वेश्चन है 58। द मैंडेट ऑफ यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन UGC डजंट इंक्लूड, यानी कि UGC का इसमें से कौन सा काम नहीं है। आप ऑप्शन ए देखें, प्रमोटिंग एंड कोऑर्डिनेटिंग यूनिवर्सिटी एजुकेशन, बिल्कुल सही है। डिटरमाइनिंग एंड मेंटेनिंग स्टैंडर्ड्स ऑफ रिसर्च इन यूनिवर्सिटीज, दैट्स आल्सो करेक्ट। मॉनिटरिंग डेवलपमेंट्स इन द फील्ड ऑफ कॉलेजिएट एंड यूनिवर्सिटी एजुकेशन, दैट्स आल्सो करेक्ट। फ्रेमिंग रेगुलेशंस ऑन मिनिमम स्टैंडर्ड्स फॉर स्कूल एजुकेशन। तो ये जो ऑप्शन है हमारा डी, वो सही नहीं है। यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन, सॉरी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन और UGC स्कूल के स्टैंडर्ड्स से रिलेटेड कोई फंक्शन या वर्क नहीं करता है। तो 58 का जो ऑप्शन है वो है हमारा डैट इज़ डी। उसके बाद आ जाए आप क्वेश्चन नंबर 59, सर्व शिक्षा अभियान। सर्व शिक्षा अभियान स्कीम जो है वो एलिमेंट्री एजुकेशन और यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन की के पर्पस से स्टार्ट किया गया। एलिमेंट्री एजुकेशन इज फ्रॉम 1 to 8। तो इसमें देखें जो है सर्व शिक्षा अभियान जो हमारा सवाल है, फ्लेक्सी प्रोग्राम इज़ फॉर अचीवमेंट ऑफ यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन। सो ऑप्शन नंबर ए, 59A इज द करेक्ट हियर। नेक्स्ट क्वेश्चन 60, विच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ नॉन फॉर्मल एजुकेशन। नॉन फॉर्मल एजुकेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन पीछे भी था, तो हमने देखा कि वो सेकेंड चांस एजुकेशन है या अडल्ट एजुकेशन है, तो इसमें से कौन सी उसकी जो है कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। तो आप ऑप्शन ए देखें, इट इज़ फ्लेक्सिबल इन मेनी एस्पेक्ट, ये सही ऑप्शन। एग्जामिनेशन से रिलेटेड हो या टीचिंग मेथड से रिलेटेड हो या लर्निंग से रिलेटेड हो, इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये फ्लेक्सिबल है। नेक्स्ट है, इट इज़ नॉन पार्टिसिपेटिव। नॉन फॉर्मल एजुकेशन के कई फॉर्म्स है, नॉन पार्टिसिपेटिव ये सही नहीं है। खैर नेक्स्ट ऑप्शंस देख लें, इट इज़ नीड बेस्ड, काफ़ी सही है ये। इट इज़ फॉर ऑल,
तो जैसे ही अडल्ट एजुकेशन है और सेकेंड चांस एजुकेशन है, तो ये इट इज़ फॉर ऑल, ये सही है। तो इसका जो सही ऑप्शन नहीं है वो है इट इज़ नॉन पार्टिसिपेटिव। सो 60 क्वेश्चन नंबर 60 का जो हमारे पास ऑप्शन है वो है बी, इट इज़ नॉन पार्टिसिपेटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61। अब यहाँ से जो है वो हमारे पास फिलासफी एंड सोशियोलॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 ये बात करता है कि द फिलासफी विच बिलीव्स इन इमेंसिपेटरी अप्रोच ऑफ डिसिप्लिन, कौन सी फिलासफी जो है वो आज़ादी का असूल, उसको डिसिप्लिन के आज़ादी के असूल को फॉलो करती है। इसमें आप देखें ऑप्शन है आइडियलिज्म, रियलिज्म, नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म। तो इसका जो सही ऑप्शन है डेट इज़ नेचुरलिज्म और फलसफा फितरत पसंदी। फितरत पसंदी जो है वो डिसिप्लिन को जो है एक तरीके से इमेंसिपेटरी वे में फॉलो करने की बात करता है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो गया वो हो गया सी, 61 सी। नेक्स्ट क्वेश्चन 62, द प्रैग्मेटिस्ट वांट। प्रैग्मेटिस्ट, अब ये फिलॉसफी जो है फलसफा अमलियत, वो क्या चाहते हैं वो देखें आप। प्रैग्मेटिस्ट टीचर एज अ गार्डनर, टीचर एज अ लीडर, टीचर एज अ फिलासफर, टीचर एज एन इंस्ट्रक्टर। तो प्रैग्मेटिज्म और प्रैक्टिकल से ये वर्ड निकला है, ये फलसफा अमलियत। तो ये चाहता है कि टीचर एक इंस्ट्रक्टर के तौर पे वर्क करे। सो द ऑप्शन नंबर डी, 62 डी इज करेक्ट, 62 डी। नाउ नेक्स्ट 63, द बिगेस्ट कंट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरलिज्म इन फील्ड ऑफ एजुकेशन इज। एजुकेशन के फील्ड में नेचुरलिज्म उसका क्या एक रोल है, या फिर आप कह सकते हैं कि फलसफा फितरत पसंदी उसका एजुकेशन में क्या रोल है। अब इसके ऑप्शंस आप देखें, फिक्स्ड एम ऑफ एजुकेशन ऑप्शन ए, ऑप्शन बी टीचर सेंटर स्कूल सिस्टम, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, एक्टिविटी सेंटर्ड एजुकेशन। तो फलसफा फितरत पसंदी डेट इज़ नेचुरलिज्म, इसने जो है या इसका जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है वो है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन और तिफल मरकोज तालीम। तो इसका जो ऑप्शन है 63 सी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 इज द ब्रांच ऑफ फिलासफी विच डील्स विद द थ्योरी ऑफ रियलिटी। तो इसमें जो ऑप्शंस हैं वो हमारे हैं ऑन्टोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी, एक्सियोलॉजी एंड लॉजिक। तो इसका जो सही ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 64 डेट इज़ ए, थ्योरी ऑफ रियलिटी ऑन्टोलॉजी, 64 ए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65, द प्रोजेक्ट मेथड ऑफ टीचिंग एडवोकेटेड बाय। प्रोजेक्ट ऑफ मेथड ऑफ टीचिंग जो है वो विलियम किलपैट्रिक, जो कि प्रैग्मेटिस्ट फिलासफर है, उन्होंने इसको एडवोकेट किया। तो फलसफा फितरत पसंदी डेट इज़ ऑप्शन इसका जो सही है, प्रोजेक्ट मेथड, नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म, डेट इज़ ऑप्शन नंबर डी, 65 डी। अरे यार तुम इधर आओ, 65 डी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66, द आइडियलिज्म बिलीव्स इन। आइडियलिज्म किस चीज़ में बिलीव करता है, तो क्वेश्चन नंबर 66 में है एब्सोल्यूट वैल्यूज, रिलेटिव वैल्यूज, टेम्पोररी वैल्यूज एंड चेंजिंग वैल्यूज। तो आइडियलिज्म की अगर बात की जाए तो ये मानता है कि इकदार जो है वो अजली और अबदी है, यानी कि वो हमेशा हमेशा के लिए रहने वाले, वो चेंजेबल नहीं है, वो बदलने वाले नहीं। इकदार या वैल्यूज हर सिचुएशन में सेम ही होते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो है ए, 68 ए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69 68 ए। सो क्वेश्चन नंबर 67, चूज़ द करेक्ट स्टेटमेंट, इसमें से कौन सही स्टेटमेंट है। तो इसमें आप देखें कि फिलासफी इज़ द एक्टिव साइड वेयर इज एजुकेशन इज पैसिव, फिलासफी एंड एजुकेशन आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन, फिलासफी इंट्रोड्यूसेस न्यू प्रॉब्लम टू एजुकेशन एंड फिलासफी हेल्प्स इन कीपिंग एजुकेशन अलाइव। तो इसमें जो सबसे सही ऑप्शन है डेट इज़ फिलासफी एंड एजुकेशन आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। सो ऑप्शन नंबर बी इज़ करेक्ट हियर। ओफो। Now next question 68. Just wait. Question number 68. Naturalists prefer which method of teaching? रुक जाए थोड़ा। Naturalism इसमें से किस method को teaching के किस method को prefer करता है? तो इसमें देखें जो naturalism है और naturalist है उसमें पहला option है lecture, question answer, heuristic and option D is project. तो नेचुरलिस्ट जो है वो ह्यूरिस्टिक मेथड उसमें बिलीव करते हैं। उसके बाद है नेक्स्ट, यस क्वेश्चन नंबर 69, नथिंग कैन बी टाउट एज द फर्स्ट प्रिंसिपल इज एट्रीब्यूटेड टू। ये स्टेटमेंट किन से रिलेटेड है, क्वेश्चन 69। ऑप्शन ए है महात्मा गांधी,
बी डॉक्टर जाकिर हुसैन, सी स्वामी विवेकानंद एंड डी श्री अरबिंदो। तो इसका जो सही ऑप्शन है डेट इज़ डी श्री अरबिंदो। उसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 है, विच ऑफ द फॉलोइंग फिलोसफिकल मूवमेंट इन द बिगिनिंग ऑफ 20th सेंचुरी वॉज अगेंस्ट मेटाफिजिक्स एंड इट्स प्रिंसिपल। तो इसके जो सही ऑप्शन है डेट इज 70A, लॉजिकल पॉजिटिविज्म। लॉजिकल पॉजिटिविज्म जो है वो ये मानता है कि जो ट्रेडिशनल आप कह सकते हैं कि ट्रेडिशनल मेटाफिजिकल डॉक्ट्राइन है उसकी जगह पर साइंटिफिक मेथड्स यूज़ किए जाएँ और साइंटिफिक नॉलेज यूज किए जाए। तो इस हिसाब से 70 का जो 70 क्वेश्चन नंबर 70 का जो है वो सही ऑप्शन है ए 70A। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 71। द यूनेस्को 71A यूनेस्कोज कमीशन ऑन एजुकेशन इन द 21st सेंचुरी हेडेड बाय जैकस डेलर इन इट्स रिपोर्ट लर्निंग द ट्रेजर विद इन। अब इसमें इन्होंने चार पिलर बताए हैं लर्निंग के, तो इसमें कौन से शामिल नहीं है? लर्निंग टू नो, लर्निंग टू डू, लर्निंग टू लिव टुगेदर एंड लर्निंग टू लर्न। तो जो चार हमारे पास इसमें फाउंडेशन या पिलर बताए गए हैं उसमें जो इसमें नहीं है वो है लर्निंग टू लर्न, ये चौथा जो ऑप्शन, सॉरी लर्निंग टू अर्न, ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है। तो जो चार पिलर्स थे उसमें थे लर्निंग टू नो, लर्निंग टू डू, लर्निंग टू बी एंड लर्निंग टू लिव टुगेदर। तो इसमें जो है वो क्वेश्चन नंबर 71 का आप डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72। द ब्रांच ऑफ फिलोसफी डील्स विथ नॉलेज इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स मेथड एंड वैलिडिटी। 72 डेट इज़ एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी जो है वो नॉलेज और उसके कैरेक्टरिस्टिक की बात करता है। तो इसमें जो ऑप्शन है 72B, पेन लेना पड़ेगा यहाँ, इसमें थोड़ा सा दिक्कत है, 72B। यस नाउ नेक्स्ट 73। फ्रॉम सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू। यस अबाउट एजुकेशन, सोशल डेवलपमेंट डजंट कंसीडर द इंपॉर्टेंस ऑफ बायोलॉजिकल अर्ज, इंट्रैक्शन बिटवीन स्कूल एंड सोसाइटी इफेक्ट्स ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड। सोशियोलॉजी और सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव पे अगर ध्यान दिया जाए तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही है, इंट्रैक्शन बिटवीन स्कूल एंड सोसाइटी, स्कूल और सोसाइटी के बीच का जो इंट्रैक्शन है डेट इफेक्ट्स ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड। तो इसका जो ऑप्शन है वो है 73B। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74। फ्रॉम विच पॉइंट ऑफ व्यू द प्राइमरी कंसर्न ऑफ करिकुलम इज द डेवलपमेंट ऑफ वी फीलिंग। तो इसमें अगर बात की जाए वी फीलिंग की, तो वी फीलिंग जो है वो आता है हमारा सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से या सोशियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग, और यू कैन से डेट फ्रॉम सोशल डेवलपमेंट और सोशियोलॉजिकल डेवलपमेंट। तो इसका जो ऑप्शन है वो है 74C। उसके बाद आगे आवे वो है क्वेश्चन नंबर 75। फाइंड द आउट वन आउट अबाउट द मॉडर्नाइजेशन। मॉडर्नाइजेशन से रिलेटेड इसमें कौन सा स्टेटमेंट ऑड है? तो इसमें देखा जाए इट इज़ रिलेटेड टू इंडस्ट्रियलाइजेशन, इट इज़ रिलेटेड टू हायर एजुकेशन, इट इज़ रिलेटेड टू वियरिंग वेस्टर्न क्लॉथ्स, इट इज़ रिलेटेड टू अर्बनाइजेशन। तो इसमें जो रॉन्ग स्टेटमेंट है डेट इज़ इट इज़ रिलेटेड टू वियरिंग वेस्टर्न क्लॉथ, ये सही नहीं है। 75D। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 76। चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। जस्ट वेट, चलिए क्वेश्चन नंबर जो है हमारा 76। चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो इसमें आप देखें लिबर्टी इज़ एन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, इक्वालिटी इज़ एन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, मोबिलिटी इज़ एन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, फ्रेटर्निटी इज़ एन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। तो क्वेश्चन नंबर 76 में जो ऑप्शन नंबर सी है उसमें देखें कि वो इनकरेक्ट है। मोबिलिटी इज़ एन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 77। फाइंड द आउट वन आउट अबाउट द कल्चर। कल्चर के बारे में इसमें से कौन जो है वो ऑड है या आप कह सकते हैं कि इनकरेक्ट। ऑप्शन ए इज़ कल्चर इज़ इनहेरिटेड और बायोलॉजिकली, कल्चर डेवलप्स थ्रू सोशल इंट्रैक्शन, सही है ये। कल्चर इज़ कम्युलेटिव, कल्चर इज़ डायनेमिक एडेप्टिव एंड इंटीग्रेटेड। तो इसमें जो ऑड है वो है कल्चर इज़ इनहेरिटेड, ठीक। तो यानी कि 77A। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इज 78। नाउ क्वेश्चन नंबर 78 इज
विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू अबाउट सोशल चेंज? सोशल चेंज के बारे में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? सोशल चेंज इज अ यूनिवर्सल फिनोमेना, सही है। डेफिनेट प्रिडिक्शन ऑफ सोशल चेंज इज नॉट पॉसिबल। सोशल चेंज इज कम्युनिटी चेंज। सोशल चेंज डिपेंड्स अपन कास्ट, क्रीड एंड एथनीसिटी। सो क्वेश्चन नंबर 78 का जो ऑप्शन है वो है सी, दैट इज सोशल चेंज इज अ कम्युनिटी चेंज। उसके बाद 79 पे आवे, क्वेश्चन नंबर 79 में है एम्स ऑफ एजुकेशन आर डिटरमाइंड बाय। अब इसके जो ऑप्शन है दैट इज सोशियो इकोनॉमिक कल्चरल पैटर्न, रूट्स ऑफ रिलीजन, प्रिंसिपल्स ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट एंड ऑप्शन डी इज साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स ऑफ लर्निंग। तो एजुकेशन के एम्स जो हैं वो फिक्स होते हैं या फिर डिटरमाइन होते हैं फ्रॉम सोशियो इकोनॉमिक एंड कल्चरल पैटर्न। तो इसका जो सही ऑप्शन है दैट इज़ ए, 79 का हमारे पास सही ऑप्शन है 79 ए। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80, द क्लासिकल एडीज ऑफ सुकरात। सुकरात का जो एडीज है, एक मकूला वो है कि द अनएग्जामिन्ड लाइफ इज नॉट वर्थ लिविंग इज एसोसिएटेड विथ, यानी कि आप कह सकते हैं कि जीवन के रहस्य को जाने बिना जीने का कोई मतलब नहीं है, अर्थ नहीं है। या आप कह सकते हैं कि इफ़ यू डोंट थिंक वी आर नो मोर देन एनिमल्स, तो अगर हम सोचे नहीं तो हम एक तरीके से क्या है, जानवरों के बराबर हैं। तो ये मकूला या फिर ये जो आर्टिज है सुकरात का, वो आइडियलिज्म से रिलेटेड है, जहाँ के आइडियाज़ और थाट की बात आती है और थिंकिंग प्रोसेस की बात आती है। तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 80 का दैट इज़ आइडियलिज्म बी, 80 बी। सो नाउ वी स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 81 एंड दैट इज़ द डोमेन ऑफ साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी के हमारे यहाँ 20 सवाल हैं, उसमें हम देखेंगे कि ये किस तरीके के हैं। तो क्वेश्चन नंबर 81 है कि यहाँ से हम देख लेते हैं जो मेन क्वेश्चन हमारे पास है, ए पर्सन जनरली सफरिंग फ्रॉम डिप्रेशन एंड सैडनेस विल बी द। तो सैडनेस और डिप्रेशन से जो इंसान सफ़र कर रहा है वो कहलाएगा तो मेलनकोलिक टाइप, दैट इज़ 81 डी। तो 81 का जो हमारे पास ऑप्शन है वो है 81 डी, डी इज़ करेक्ट। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82 इज़ आइजिंग्स थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी फॉल अंडर। तो आइजिंग्स के थ्योरी अगर और पर्सनैलिटी की थ्योरी को देखी जाए तो उन्होंने टाइप कम ट्रेट अप्रोच की बात की है। तो इससे जो हमारा 82 है उसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, इन गिलफोर्ड्स स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलिजेंस मॉडल, इंटेलेक्ट मॉडल कंटेंट कंसिस्ट ऑफ। तो उसमें आप देखें कि गिलफोर्ड स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलिजेंस या ज़हानत के साख्त जिसको हम या फिर SI मॉडल कहते हैं, तो हमारा जो इसमें ऑप्शन है वो है सिमेंटिक, 83 सी। सिमेंटिक जो है वो हमारा उसका पार्ट नहीं है, तो जो सिमेंटिक है डेट इज़ 83 वो डी ऑप्शन है, सॉरी। तो 83 का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा 83 डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 84, विच वन इन थर्स्टन थ्योरी विल नॉट बी कॉल्ड द प्राइमरी मेंटल एबिलिटी। इसमें से कौन है थर्स्टन के अकॉर्डिंग जो कि प्राइमरी मेंटल एबिलिटी के अंडर नहीं आता है? सो इफ़ वी टॉक अबाउट थर्स्टन थ्योरी, तो उन्होंने 7 बेसिक मेंटल एबिलिटीज़ की बात की है। इसमें अगर देखी जाए तो जो मेंटल एबिलिटी नहीं है वो है रीडिंग रेडीनेस एबिलिटी। तो हमारा 84 का जो ऑप्शन है डेट इज़ ए, वो यहाँ पर सही हो जाएगा, 84 ए। उसके बाद आ जाएँ 85 में कल्चर फेयर इंटेलिजेंस की बात हुई। यहाँ पर कल्चर फेयर इंटेलिजेंस टेस्ट वाज गिवन बाय, तो कल्चर फेयर इंटेलिजेंस टेस्ट जो है वो कैटल ने दिया है, डेट इज़ 85 ए। नाउ नेक्स्ट 86, विच वन मे नॉट बी कंसीडर्ड एज एप्रोप्रिएट मेथड फॉर हैंडलिंग गिफ्टेड चिल्ड्रेन। तो गिफ्टेड चिल्ड्रेन को हम किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं और इसमें से कौन सा मेथड ऐसा है जो एप्रोप्रिएट नहीं होगा? तो इसमें जो ऑप्शन देखें हम, एक्सेलरेशन, रिपीटिंग ग्रेड्स, एबिलिटी ग्रुपिंग, एनरिचमेंट। कहीं ना कहीं जो है वो एबिलिटी ग्रुपिंग आप कह सकते हैं और एनरिचमेंट और एक्सेलरेशन, ये गिफ्टेड स्टूडेंट को जो है ट्रिएट करने का एक मेथड है, लेकिन रिपीटिंग ग्रेड सही मेथड नहीं है। डैट मीन्स कि हम सेम ही ग्रेड में उसको लगातार रखते जाएं तो ये सही नहीं है ऑप्शन। तो इसका मतलब ये है कि 86 का जो हमारे पास है बी, 86 बी रिपीटिंग ग्रेड इज नॉट करेक्ट। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87, फाइंड द ऑड वन आउट अबाउट द ट्रेट ऑफ क्रिएटिव चाइल्ड। इसमें से कौन क्रिएटिव चाइल्ड की एक खसूसियत नहीं है या उसकी खासियत नहीं है? तो क्रिएटिव चाइल्ड की बात करें, अगर ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 87, गिलफोर्ड ने क्रिएटिव चाइल्ड की ये ट्रेट बताई कि इनकी जो थिंकिंग होती है वो डाइवर्जेंट टाइप की होती है, और इन्होंने 1986 में क्रिएटिव चिल्ड्रेन के एलिमेंट्स उन्होंने बताए। तो 4 एलिमेंट्स जो थे वो थे फ्लुएंसी, फ्लेक्सिबिलिटी, ओरिजिनैलिटी एंड एलोबरेशन। तो उसके अकॉर्डिंग अगर यहाँ हम देखें तो 87 का सी जो है
वो हमारे पास 87 सी डेट इज़ एक्यूरेसी, इसका सही आंसर नहीं है, तो ये ऑड वन है, तो 87 में हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी. उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन 88. एन एडजस्टमेंट मैकेनिज्म इन विच पेनफुल एक्सपीरियंसेस कन्फ्लिक्ट्स एटसेट्रा आर पुश्ड डाउन इन इन आवर अनकॉन्शियस इज नोन एज. तो इसमें अगर आप देखें रिग्रेशन, कंपेंसेशन, रेशनलाइजेशन एंड रिपरेशन, तो एक तरीके से ये जो है हमारा डिफेंस मैकेनिज्म की बात हो या एडजस्ट मैकेनिज्म में, रिपरेशन के अंदर ये आता है जिसमें कि हम अपने पेनफुल एक्सपीरियंसेस और कन्फ्लिक्ट को अनकॉन्शियस माइंड में दबा देते हैं. तो इसका जो ऑप्शन है डेट इज़ 88 बी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89. द थ्योरी ऑफ साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट वॉज गिवन बाय. अब इसमें देखें जो हमारा ऑप्शन है कोलबर्ग, आइजिंक, उसके बाद है फ्रीड एंड एरिक्सन. तो हाँ, थ्योरी ऑफ साइकोसोशल डेवलपमेंट, तो साइकोसोशल डेवलपमेंट एरिक्सन ने जो है वो पर्सनालिटी के डेवलपमेंट के 8 स्टेजेस दिए हैं और उन्होंने थ्रू आउट लाइफ की उन्होंने बात की है कि वो अलग अलग स्टेज जो है इंसान के पर्सनालिटी पे अलग अलग इफेक्ट डालता है. तो यहाँ पे जो हमारा सही ऑप्शन है वो है 89 डी. तो 89 डी इज़ द करेक्ट ऑप्शन, एरिक्सन, एरिक एरिक्सन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90 का जो हमारे पास है, द रेट ऑफ फिजिकल ग्रोथ ऑफ चिल्ड्रेन इज़ मोर इन अर्ली चाइल्डहुड देन इन लेटर चाइल्डहुड. तो बच्चे में जो फिज़िकल ग्रोथ है वो किस स्टेज में ज़्यादा होगा. तो इसको अगर आप देखें तो उसमें जो ऑप्शन है कि ये बात की जा रही है कि अर्ली चाइल्डहुड में जो है वो लेटर चाइल्डहुड से ज़्यादा रेट होता है. इन लेटर चाइल्डहुड देन इन एडोलेसेंस, इन एडोलेसेंस देन इन अर्ली चाइल्डहुड एंड इन अडल्टहुड देन इन एडोलेसेंस. सॉरी, तो हम जानते हैं कि जो हमारा फिज़िकल ग्रोथ है वो सबसे ज़्यादा और फर्स्ट पेज पे जो है वो एडोलेसेंस पीरियड में होता है और इन्फेंसी के पीरियड में होता है. तो इसमें जो ऑप्शन है हमारा 90 का वो सी आप देखें, डेट इज़ इन एडोलेसेंस देन इन अर्ली चाइल्डहुड, ये हमारा सही ऑप्शन है, डेट इज़ 90 सी. तो यहाँ 90 का जो ऑप्शन हो जाएगा वो सी सही हो जाएगा. नेक्स्ट, सो फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 91, क्वेश्चन नंबर 91 देखें हम कि विच ऑफ़ द फॉलोइंग इज़ नॉट दी साइकोसेक्सुअल स्टेज ऑफ डेवलपमेंट प्रोपाउंडेड बाई फ्रीड. तो फ्रीड ने जो कई स्टेजेस दिए हैं उसमें से आप देखें, ऑप्शन ए इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट टाइप, ऑप्शन बी ओरल एरोटिक टाइप, ऑप्शन सी द एनल टाइप एंड फैलिक टाइप. तो इसमें जो सही ऑप्शन नहीं है डेट इज़ इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट टाइप. तो हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन ए इज़ द करेक्ट हियर. नाउ इन क्वेश्चन नंबर 92 देखें आपके, अकॉर्डिंग टू पियाजे एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग बिगिंस टू डेवलप एट द एज ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जो 4 स्टेजेस उन्होंने दिए हैं उसमें से जो पहला आपका यहाँ ऑप्शन है वो है सेंसरी मोटर, प्री ऑपरेशनल, फॉर्मल एंड कंक्रीट स्टेज. हर एक स्टेज की अपनी अपनी कैरेक्टरिस्टिक हैं और या फीचर्स हैं, लेकिन जो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग हमारे पास डेवलप होता है डैट इज़ इन फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज. तो 92 का जो है वो हमारे पास ऑप्शन सी वो सही हो जाएगा, 92 सी. उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93. द टर्म कंटिजेंसी ऑफ री इन्फोर्समेंट इज रिलेटेड टू. तो 93 अगर आप देखें तो ये जो है वो ऑपरेंट कंडीशनिंग की बात आती है, कि कंटिजेंसी का मतलब है कि हम कह सकते हैं इफ़ देन की बात आती है, इज़ वेन थिंग अकर्स ड्यू टू अनदर. तो एक चीज़ के होने से, या मतलब आप कह सकते हैं कि कोई चीज़ दूसरे चीज़ की वजह से हो रही है, तो इसको आप ले लें. तो ये जो है हमारा ऑप्शन 93 का. तो 94 जो है वो हमारा है एल्पोट थ्योरी जो है वो कार्डिनल ट्रेड की बात करता है. उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 95. द थ्योरी ऑफ आइडेंटिकल एलिमेंट इन ट्रांसफर ऑफ लर्निंग वाज प्रोपाउंडेड बाय. तो जो ऑप्शन है आपके वो थॉर्नडाइक, जूड, स्कीनर एंड कोहलर. तो इसमें जो 4 ऑप्शन है उसमें सही ऑप्शन है थॉर्नडाइक, डेट इज़ 95 का ए ऑप्शन सही है. थ्योरी ऑफ आइडेंटिकल एलिमेंट इन ट्रांसफर ये बात करता है कि जैसे आप एक चीज़ सीख लेते हैं तो उसके हेल्प से दूसरी चीज़ सीख पाते हैं. मिसाल के तौर पर जैसे आपने साइकिल चलाना सीखा और उसके हेल्प से आप बाइक चलाना सीखते हैं, तो ये चीज़ है. उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 96 में आप देखें वो है विच अमंग द फॉलोइंग शेड्यूल ऑफ री एनफोर्समेंट इज़ कंसीडर्ड बेस्ट फॉर लर्निंग प्रोसेस. तो इसमें जो हमारे ऑप्शन है वो है कंटिन्यूस री एनफोर्समेंट शेड्यूल, फिक्स्ड इंटरवल री एनफोर्समेंट शेड्यूल, फिक्स्ड रेशियो री एनफोर्समेंट शेड्यूल एंड वेरिएबल री एनफोर्समेंट शेड्यूल. तो इसमें जो बेस्ट है लर्निंग प्रोसेस के लिए वो हमारे पास हो जाएगा वेरिएबल री एनफोर्समेंट शेड्यूल. तो 96 का जो हमारा ऑप्शन है डी वो आपका सही है. उसके बाद आ जाए क्वेश्चन नंबर 97 पर. Which among the following is considered as direct method of adjustment?
तो डिफेंस मैकेनिज्म या एडजस्टमेंट की जब बात आती है तो उसमें डिफरेंट टाइप्स के आप कह सकते हैं अप्रोचेज है। तो उसमें देख लें कि जैसे है मेकिंग प्रॉपर चॉइस एंड डिसीजन, रिग्रेशन, प्रोजेक्शन एंड सिंपैथिज्म। तो इसमें जो बी सी और डी है कहीं ना कहीं वो डिफेंस मैकेनिज्म डायरेक्ट मेथड ऑफ एडजस्टमेंट से रिलेटेड नहीं है। तो जो आपका ऑप्शन है 97A, दैट इज मेकिंग प्रॉपर चॉइस एंड डिसीजन, ये हमारा डायरेक्ट मेथड होगा कि हम किसी सिचुएशन में प्रॉपर चॉइस लें और फिर एक सही डिसीजन ले सकें। तो जो हमारा 97 का ऑप्शन है, दैट इज 97A, वो यहाँ पर सही है। उसके बाद आगे आए, विच अमंग द फॉलोइंग साइकोलॉजिस्ट इज कंसीडर्ड एज फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट कंस्ट्रक्शन मूवमेंट। तो इसमें जो ऑप्शन है वो है पैटर्सन, बी ने आर्थर एंड ट्रमन। तो बी ने को जो है वो फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट कंस्ट्रक्शन मूवमेंट हम मानते हैं। तो वो ऑप्शन आपका हो गया कौन सा, 98B। उसके बाद आगे बढ़े, दैट इज थ्योरी ऑफ अचीवमेंट मोटिवेशन वाज डेवलप्ड बाय, थ्योरी ऑफ अचीवमेंट मोटिवेशन, अचीवमेंट मोटिवेशन की बात आती है तो वो डेविड मैकलेलैंड ने तीन तरीके की थ्योरी ऑफ अचीवमेंट ऑफ, उसमें तीन टाइप के उन्होंने जो है वो मोटिवेशन के टाइप्स बताए हैं, जो कि आप देख सकते हैं अचीवमेंट एक है, उसके बाद अथॉरिटी या पावर के लिए इंसान मोटिवेट होता है, ठीक है, उसके बाद जो है वो एफिलिएशन की बात करते हैं। तो इसमें जो सही ऑप्शन है हमारा वो 99 का डी है, ठीक। तो अचीवमेंट मोटिवेशन और डेविड मैकलेलैंड। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 100 क्या है, द कंसेप्ट ऑफ मॉडलिंग इज़ एन एग्जांपल ऑफ, मॉडलिंग का जो कंसेप्ट है वो किसका एग्जांपल है। मॉडलिंग का जो है वो इसमें देखिए सोशल लर्निंग थ्योरी, सिग्नल थ्योरी, एक्सपीरियंशियल थ्योरी एंड मॉडर्न लर्निंग। तो हमारा जो सोशल लर्निंग थ्योरी है जो बांडूरा ने दिया था, जिसमें उन्होंने मॉडलिंग की बात की थी। मॉडलिंग मीन्स के जैसे इंसान कोई चीज़ देखता है, ऑब्जर्व करता है, फिर उसके बेसिस पे उसको देख करके वो एक्टिविटी करता है। तो थ्योरी ऑफ कंसेप्ट ऑफ मॉडलिंग जो है वो हमारा जुड़ा हुआ है सोशल लर्निंग थ्योरी से। तो ये हमारा यहीं पर क्वेश्चन कम्प्लीट हुआ, 100 क्वेश्चन। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इसके अलावा आप कमेंट करें कि आप किन चीज़ों पर वीडियो चाहते हैं, और उसमें मेंशन करें कि इसमें क्या क्या चीज़ें और ऐड होनी चाहिए, या नेक्स्ट वीडियो किस पॉइंट पे बनाया जाए या किन चीज़ों पे बनाया जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।